बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अहमद एजाज है और मैं सिमिलिया क्लिनिक से इस्लामाबाद पाकिस्तान से मुखातिब हूँ आपसे। आज हम बात करेंगे हिचकी के बारे में कि जी कुछ लोगों को हिचकी लगती है और वो बड़े परेशान होते हैं और कई कई महीने जो है वो हिचकी जो है उनकी जान नहीं छोड़ती और उसमें ज़ाहिर है हमारा जो डायफ्राम है उसके अंदर एक स्पाज्म टाइप एक चीज़ पैदा हो जाती है जिसकी वजह से जो है वो हिचकी आती है। अब आप होम्योपैथी की मेडिसिन में आपको एक फार्मूला बताता हूँ। जिनसिंग होम्योपैथी की मेडिसिन है, 30 पोटेंसी मिल है, नक्स ओमिका 30 मिल है और साइक्लेमेन होम्योपैथी की एक दवा है। आप उसको 30 मिल है कि इन तीनों को आपस में मिला लें और आप इनके 10-10 कतरे दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करें 2 घंटे पानी में। खाली पेट लें तो ज़्यादा बेस्ट है, मेडिसिन का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप हिचकी से जो है वो आपकी जान छूट जाएगी। लेकिन कोई भी विधि जो है वो किसी डॉक्टर का नंबर बदल नहीं हो सकती। आपको अगर इस तरह का इशू है तो आप अपने करीब तरीन जो डॉक्टर है उससे ज़रूर रुजू करें। थैंक यू।